आप क्या कर रही हो उधर? हाँ बताएं क्या कर रही? बारिश आई है तो आप इधर गिरने आए हैं? कब बारिश आई थी आशु बताना? कब आई थी बारिश? कब अब आई थी? आज तो नहीं आई, रात को आई थी। कब अब आई है? ये तो रात वाला पानी खड़ा है। वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट। जाओ मानूर, आप भी चले जाओ। आप ही मानूर। कौन पहले पहुंचेगा उधर लास्ट पे? आशु गिरना नहीं। कौन जीता है? किसने विन किया है? तो फिर कपड़े खराब होते तो मम्मा से फैंटी लगनी थी ना? नहीं लगनी थी? लगनी थी। चलो वापस आओ अब। अच्छा अब आ जाओ।